नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं टेक अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों आज का वीडियो थोड़ा अलग है। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक अनबॉक्सिंग Q18 चीप स्मार्ट वॉच का, और बताने वाला हूँ कि क्या आपको वो चीप स्मार्ट वॉच खरीदने चाहिए या नहीं चाहिए। सो गाइस, आज जो अनबॉक्सिंग करने वाले हैं वो है Q18 स्मार्ट वॉच, और ये रहा उसका रिटेल पैकेजिंग। और गाइस, मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इसे चेक करने के लिए, तो ज़्यादा कुछ टाइम वेस्ट किए बिना डायरेक्टली हम इसे अनबॉक्स करते हैं। तो दोस्तों ये है वो स्मार्ट वॉच, और ये है Q18 स्मार्ट वॉच। गाइज़, ये मेरा सेकंड टेक है। मैंने पहले इसे अनबॉक्स करके पूरा वीडियो बनाया, बट मेरे जो बोया माइक था उसकी बैटरी डाउन हो चुकी थी। उसके लिए वापस मैंने इसे रीपैक करके वापस शूट कर रहा हूँ। सो गाइज़, इसमें कई सारी चीज़ें ऑलरेडी मैंने सेटअप करके रखी है। सो गाइज़, सॉरी फॉर दैट। सो गाइज़, ये है वो स्मार्ट वॉच Q18 स्मार्ट वॉच, और आगे की तरफ यहाँ पे आपको उसकी इमेज दिखाई देती है, और इसका जो कलर है वो है ब्लैक कलर। और बॉक्स के ऊपर ज़्यादा कुछ भी नहीं है, बस यहाँ पे स्मार्ट वॉच लिखा है, यहाँ पे भी स्मार्ट वॉच लिखा है, ज़्यादा कुछ भी नहीं है। तो इसे हम ओपन करते हैं। सो गाइस, जैसे ही मैं इसे ओपन करता हूँ यहाँ पे मुझे देखने मिलता है वो स्मार्ट वॉच। सो इसे हम बाद में देखते हैं, पहले देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या है। सो गाइस, ये काफ़ी अच्छे प्रोटेक्टिव स्पॉन्ज के अंदर आता है। और गाइज़, यहाँ पे आपको ट्रेडिशनल USB जो माइक्रो USB से नॉर्मल USB केबल है वो देखने मिलता है इसे चार्ज करने के लिए, और अंदर एक छोटा सा यूज़र मैनुअल आपको देखने मिलता है। गाइज़, ये काफ़ी छोटा है, और यहाँ पे आपको दो लैंग्वेज में, चाइनीज़ और इंग्लिश में मिलता है यूज़र मैनुअल, और ज़्यादा बॉक्स में कुछ भी नहीं है। सो गाइज़, ये है वो Q18 स्मार्ट वॉच, और जैसे आप देख सकते हो काफ़ी डाइसी इसका लुक है। गाइज़, इसके ऊपर आपको एक स्क्रीन प्रोटेक्टर इंस्टॉल आता है जिसे मैंने निकाला था थोड़ी देर पहले। सो गाइज़, यहाँ पे आपको देखने मिलता है आगे की तरफ उसकी स्क्रीन, और यहाँ पे आपको देखने मिलता है एक बटन जो है टच कैपेसिटिव बटन, और यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में आपको देखने मिलता है USB केबल जिसके तहत आप इसे चार्ज कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पे आपको माइक्रो USB स्लॉट मिलता है। और गाइज़, यहाँ पे राइट हैंड साइड में आपको देखने मिलेगा उसका पावर बटन जिसके तहत आप इसे पावर ऑन कर सकते हो। यहाँ पे नीचे की तरफ आपको देखने मिलता है उसका स्पीकर, और ऊपर की तरफ यहाँ पे आपको देखने मिलता है कैमरा जो है एक VGA कैमरा, और यहाँ पे आपको देखने मिलता है उसका माइक्रोफोन। और गाइज़, यहाँ पे पीछे की तरफ आपको देखने मिलता है उसका बैटरी कंपार्टमेंट। तो ये कवर उसका निकाला मैंने, और यहाँ पे है उसकी बैटरी। तो बैटरी को हम रिमूव करते हैं। सो गाइज़, ये है वो बैटरी जो है 380 मिली एम्प आवर की बैटरी। आप देख सकते हो यहाँ पे 380 मिली एम्प आवर की बैटरी है ये गाइज़, और काफ़ी कॉम्पैक्ट है। आप देख सकते हो कितनी कॉम्पैक्ट है ये। सो गाइज़, इसे हम रखते साइड में। और गाइज़, थोड़ी देर पहले जैसे मैंने बोला था शूट के दौरान, मैंने इसके अंदर 8 GB का SanDisk का मेमोरी कार्ड इंसर्ट किया है, और एक आइडिया का सिम कार्ड यहाँ पे इंसर्ट किया है। सो गाइज़, यहाँ पे मैं बैटरी वापस इंसर्ट करता हूँ। सो गाइज़, यहाँ पे मैंने बैटरी इंसर्ट कर दी है, और अभी हम करते हैं इसे पावर ऑन। सो गाइज़, आप देख सकते हो ये पावर ऑन हो चुका है, और यहाँ पे आ रहा है नेटवर्क सर्चिंग। तो ये नेटवर्क सर्च कर रहा है बेसिकली, और यहाँ पे कनेक्टिंग आ रहा है, पता नहीं एग्जैक्टली क्या कनेक्ट हो रहा है। तो बैक बटन यहाँ पे मैं प्रेस करता हूँ। सो गाइज़, यहाँ पे आप देख सकते हो सर्चिंग आ रहा था, अभी बता रहा है इनवैलिड सिम। सो गाइज़, थोड़ी देर पहले जब भी मैंने शूट किया था तभी भी मुझे इनवैलिड सिम बता रहा था। सो गाइज़, इसके अंदर मैंने कई सारे सिम इंसर्ट किए बट कोई भी वर्क नहीं कर रहा था। सो गाइज़, यहाँ पे आपको इसका क्विकली मैं मेन्यू बताता हूँ। सो यहाँ पे आपको देखने मिलता है कैलकुलेटर, म्यूज़िक प्लेयर, कॉन्टैक्ट्स। आप देख सकते हो कॉन्टैक्ट्स यहाँ पे आपको देखने मिलता है। फिर यहाँ पे आपको देखने मिलता है कॉलर डायलर का बटन, तो जिसके तहत आप इसमें जो कॉल है लगा सकते हो। और यहाँ पे आपको अलार्म क्लॉक देखने मिलता है, सेटिंग्स मिलता है, कॉल लॉक देखने मिलता है, एंटी लॉस्ट का फंक्शन आपको यहाँ पे देखने मिलता है, और यहाँ पे कैलकुलेटर भी आपको देखने मिलता है। और गाइज़, यहाँ पे आपको अगले मेन्यू में यहाँ पे आपको ब्लूटूथ कैमरा देखने मिलता है जिसके लिए आपको कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है, आपको बताता हूँ। और यहाँ पे आपको देखने मिलता है म्यूज़िक प्लेयर, ब्लूटूथ म्यूज़िक प्लेयर बेसिकली, जिसके तहत आप कोई भी ब्लूटूथ डिवाइस पे इसके तहत सॉन्ग सुन सकते हो। और यहाँ पे आपको देखने मिलता है कैमरा जो है एक VGA कैमरा। मैं इसे ओपन करता हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पे मेरी सीलिंग आपको दिखाई देती होगी। सो काफ़ी कम इसका कैमरा क्वालिटी है। अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पे जिस कैमरे से मैं शूट कर रहा हूँ कैनन का, वो आपको यहाँ पे दिखाई देता होगा। तो यहाँ पे मैं उसकी फ़ोटो क्लिक करता हूँ, तो ये फ़ोटो क्लिक हो चुकी है गाइज़। सो गाइज़, यहाँ पे आप देख सकते हो जो मैंने फ़ोटो क्लिक की थी वो यहाँ पे आ चुकी है, और उसके पहले भी मैंने कुछ फ़ोटो क्लिक किए थे, आप देख सकते हो प्रॉपर नहीं आए वो। सो गाइज़, इतनी अच्छी कैमरा क्वालिटी नहीं है। अगर आप लेफ्ट हैंड में इसे पहनते हो और वीडियो रिकॉर्डिंग इसके तहत करते हो तो इतनी क्वालिटी अच्छी नहीं आएगी।
गाइज यहाँ पे आपको मिलता है ब्लूटूथ का ऑप्शन, ट्विटर। सो ट्विटर अगर मैं ऑन करता हूँ तो करंटली अनअवेलेबल आता है क्योंकि इसके लिए सिम कार्ड लगता है। व्हाट्सएप आता है, उसके लिए भी करंटली अनअवेलेबल आता है। गाइज यहाँ पे आपको मिलता है स्टेप ट्रैकिंग। सो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं स्टार्ट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आता है स्टेप्स। और गाइज़ ये टोटली फेक है, आपको मैं बताता हूँ। अभी मैं बिल्कुल भी मूवमेंट नहीं करता, फिर भी इसकी स्टेप काउंट जो है इंक्रीज़ होती रहेगी। देख सकते हो आप यहाँ पे 6 स्टेप्स हो चुके हैं और यहाँ पे वॉच में बिल्कुल भी नहीं हिला रहा है। यहाँ पे 20 स्टेप्स हो चुके हैं, मतलब ये कम्प्लीटली फेक है गाइज़। सो गाइज़ इस पर आप रिलाई नहीं रह सकते। सो इसे हम क्लियर करते हैं और बैक करते हैं। और गाइज़ कई सारे और फीचर्स भी हैं इसमें, जैसे कि आप देख सकते हो फेसबुक है, व्हाट्सएप है, बट उसके लिए आपको एक वैलिड सिम कार्ड लगेगा, जिसके तहत मतलब इसमें तो कोई भी सिम कार्ड वैलिड नहीं बता रहा है। गाइज़ अभी मैं आपको बताता हूँ, इसके अंदर जो मैंने मेमोरी कार्ड इंसर्ट किया था उसके तहत यहाँ पे हम सॉन्ग सुनते हैं। सो यहाँ पे आपको मेन्यू में जाना है बेसिकली और ऑप्शंस में जाना है। यहाँ पे आपको मेमोरी कार्ड का ऑप्शन मिलता है और मेमोरी कार्ड में एक सॉन्ग मैंने लोड किया था तो उसे हम यहाँ पे ऐड करते हैं। सो मैंने पहले भी 2-3 सॉन्ग्स ऐड किए थे और अभी हम उस सॉन्ग को प्ले करते हैं। सो गाइज़ आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी इसकी स्पीकर क्वालिटी है, इतनी भी खास नहीं है, बट गाइज़ यहाँ पे आपको मेमोरी कार्ड सपोर्ट है और आप सॉन्ग प्ले कर सकते हो। तो वॉल्यूम यहाँ पे मैं बढ़ा के आपको सुनाता हूँ। सो गाइज़ यहाँ पे आप ब्लूटूथ के ऊपर भी स्पीकर से इसमें सॉन्ग सुन सकते हो। यहाँ पे एक ऑप्शन है, तो अभी हम ट्राई करेंगे। यहाँ पे मेरे पास है ये सोनी का स्पीकर, आप देख सकते हो सोनी का स्पीकर है। इसे मैं पावर ऑन करता हूँ और यहाँ पे मैं ब्लूटूथ से उसे कनेक्ट करने का कोशिश करता हूँ। सो गाइज़ यहाँ पे ये कनेक्शन एस्टेब्लिश हो चुका है और अभी हम सॉन्ग्स इसके ऊपर प्ले करते हैं। सो गाइस जैसे आपने देखा कि ब्लूटूथ के ऊपर आप इसके तहत सॉन्ग सुन सकते हो, मतलब अगर आपके पास ब्लूटूथ हेडफोन्स है तो उसके तहत भी आप इसके ऊपर सॉन्ग सुन सकते हो। सो गाइस यहाँ पे मुझे बस एक ही प्रॉब्लम लगी कि इसमें जो सिम कार्ड है पता नहीं क्यों इनवैलिड सिम बता रहा है। मैंने कई सारे सिम्स इसमें ट्राई किए बट इनवैलिड सिम ही बता रहा है। और गाइस अगर आप इसे फुल्ली चार्ज करोगे तो आपको कम से कम 5 to 6 आवर्स का कंटिन्यूस रन टाइम ये देगा। तो इसकी बैटरी कैपेसिटी भी काफ़ी अच्छी है। सो गाइस यहाँ पे आप कोई भी मैसेज टाइप भी कर सकते हो, बट उसके लिए जो कीबोर्ड है काफ़ी छोटा है, काफ़ी माइन्यूट है, आप इतने प्रिसाइजली नहीं टाइप कर सकते। बस गाइज़ आप इसके लिए बात करने के लिए या फिर गाने सुनने के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों जैसे आपने देखा इसका अनबॉक्सिंग काफ़ी ठीक ठाक सा ये स्मार्ट वॉच है और मैंने इसे ख़रीदा था 850 रुपये की प्राइस रेंज में AliExpress.com से। सो गाइज़ वहाँ पे आपको ये 800 से लेकर 900 रुपये की प्राइस रेंज में मिल जाएगा। और अगर आपको गाइज़ ये इंडिया में बाई करना है Q18 स्मार्ट वॉच तो आपको ये 1,500 से 2,000 के बीच में मिल जाएगा। कहाँ पे ये eBay पे 1200 रुपये का भी मिल रहा है। सो उन सभी की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप इसे खरीद सकते हो। बट गाइज़ खरीदने से पहले क्या आपको ये वॉच खरीदना चाहिए या फिर कोई भी चीप स्मार्ट वॉच खरीदना चाहिए? सो गाइज़ अगर मेरी ओपिनियन लोगे तो मत खरीदिए, क्योंकि इनकी पहली बात ये है कि इसमें बहुत सारे फीचर्स जो है नहीं चलते। जैसे कि इसमें जो मेन फीचर है सिम कार्ड का वही नहीं चलता है। सो गाइज़ अगर मुझे ये बात करना है क्या करना है तो इस पर मैं नहीं कर सकता। सो गाइज़ खाली सॉन्ग सुनने के लिए मुझे ये स्मार्ट वॉच खरीदना है तो ऐसी कोई ज़रूरत नहीं। आजकल आप फ़ोन से भी ब्लूटूथ से कनेक्ट करके सॉन्ग सुन सकते हो। सो गाइज़ इसमें 1,500 से 2,000 इन्वेस्ट करने से अच्छा है 3 to 4,000 का कोई दूसरा ब्रांडेड वॉच लो, जैसे कि MI का है। जैसे मैंने अमेज़फिट जो वॉच है मैं अभी पहनता हूँ, इसकी बैटरी लाइफ भी काफ़ी अच्छी है, इसमें GPS वगैरह हर एक चीज़ है, बस इसमें सिम कार्ड नहीं जाता है और बात नहीं कर सकते। और गाइज़ अगर आपको सिम कार्ड और बात करने वाला भी वॉच चाहिए तो आप एंड्रॉयड वेयर खरीदीजिए, तो जिसमें आपकी हर एक फीचर चलेगी और स्मूथली चलेगा। गाइज़ इसका एक प्रॉब्लम ये है कि इसकी बैटरी लाइफ 5 to 6 आवर्स की है, बट आप क्या डेली 5 to 6 आवर्स इसे चार्ज करते बैठोगे? इतना टाइम तो बॉस अभी नहीं है अपने पास कि इसे डेली आप 5 to 6 आवर्स के बाद या फिर डेली बेसिस पे इसे चार्ज करो, फ़ोन चार्ज करो, इसे भी चार्ज करो। बट गाइज़ मेरे हिसाब से इतना ये वर्थ प्रोडक्ट नहीं है। Q18 स्मार्ट वॉच या फिर कोई भी चीप स्मार्ट वॉच आप मत खरीदीजिए। सो फिर भी अगर किसी को ये बाई करना है तो डिस्क्रिप्शन में बाइंग लिंक्स दी है मैंने, वहाँ पे जाके आप इसे बाई कर सकते हो।
तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही टेक रिलेटेड अनबॉक्सिंग के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और दोस्तों और एक इम्पॉर्टेंट बात, प्लीज़ मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।